السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا تعریف و توصیف عظمت اور بزرگی کی بریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کے فضل و احسان سے آج کی اس بابرکت مجلس میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن مجید کے حقوق ادا کرنے والا, قرآن پڑھنے والا, قرآن کی تلاوت کا معمول اپنے شب و روز میں رکھنے والا, اپنے شیڈیول میں شامل کرنے والا, اس کو سمجھنے والا, اس پر عمل کرنے والا اور اس کی دعوت دینے والا بنائے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ چل رہا ہے. آج آ جائے الحمدللہ ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 200 سے تفسیر کا اپنی آغاز کریں گے, اور اللہ کے فضل و احسان سے یہ جو ایک مبارک سفر قرآن کی تفسیر کا شروع ہوا ہے یہ بھی ایک طرح کا پڑھا ہوئی کہ الحمدللہ آج ہم 200 آیات سورہ بقرہ کی تفسیر کی مکمل کریں گے. جیسا کہ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ پچھلی آیتوں میں حج کے مناسک کا, مختلف احکام کا, مختلف فقہی مسائل کا بیان ہوا. اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ حج کے کئی ایک احکام بیان فرمائے, حالت احرام کے کیا مسائل وہ بیان فرمائے, اللہ تعالیٰ نے عرفہ میں قیام, مزدلفہ میں قیام اور ان ساری چیزوں کا بیان فرمایا. باقی اللہ فرما رہا ہے فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, کہ جب تم اپنے مناسک پورے کر لو. مناسک, نسک یا مناسک, اس کا اصل معنی تو ہوتا ہے عبادت کا, اور یہ لفظ قرآن مجید میں ایک دعا میں بھی آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, کہہ دیجئے میری نماز اور نسکی میری قربانی. تو نسک کا یا منسک کا اصل معنی تو ہوتا ہے عبادت, لیکن عام طور پہ یہ لفظ اس کا اطلاق حج کے جو عبادتیں ہوتی ہیں اور قربانی کی عبادت, اس پر اس کا اطلاق زیادہ ہوتا ہے. اس لیے جب مطلق نسک یا منسک کا لفظ آتا ہے تو اس سے حج میں کی جانے والی عبادات اور قربانی مراد لی جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث میں فرمایا خذوا عنی مناسککم, جب حج کا موقع تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا خذوا عنی مناسککم, اپنے مناسک مجھ سے سیکھ لو, عبادت کے جو طریقے ہیں حج میں وہ مجھ سے سیکھ لو. اور کیونکہ عبادت حج کی اللہ تعالیٰ کے قبول ہی اسی وقت ہوتی ہے جب وہ اللہ کے رسول کے کیے گئے طریقے پر کی جائے. تو فرمائے فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ, جب تم اپنی یہ عبادتیں جو حج کی ہیں وہ ادا کر لے جاؤ, فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, تو تم اللہ کا ذکر کرو. كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ, جیسے کہ تم اپنے باپ دادوں کا ذکر کرتے تھے, او اشد ذکرا, یا اس سے بلکہ اس سے بھی زیادہ شدید ذکر. اللہ تعالیٰ کا ذکر ویسے کرو جیسے اپنے باپ دادوں کو تم یاد کرتے تھے, باپ دادوں کو یاد کرنے کی طرح, بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کر اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. اب دیکھیے حج ویسے تو پورا کا پورا اللہ کا ذکر ہے, اللہ تعالیٰ کی عبادتیں ہیں. تو ہوتا کیا ہے, آدمی جب ایک عبادت سے فارغ ہوتا ہے نا تو اس کا ذہن اس طرف جاتا ہے کہ اب وہ آرام کرے, اب وہ فرصت میں آ جائے, اب وہ اپنی دنیا داری میں لگ جائے. تو عبادت کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے. یعنی ایک تو ہوا کہ اجتماعی عبادات ہو رہی ہیں, اس میں ایک ماحول بنا ہوا ہے تو اس میں آپ کا دل اللہ کے ذکر کی طرف, عبادتوں کی طرف پورے طور پہ مائل ہے, لیکن اب وہ اجتماعی عبادت ختم ہو گئی, حج کے ایام ختم ہو گئے. اب یہ نہیں ہے کہ اب تم بس احرام سے باہر آ گئے, اب دنیا کی مصروفیات میں, ملاقاتوں میں اور پکنک اسپاٹ پر گھومنے میں اور کھانے پینے میں اور شاپنگ کرنے میں خرچ کر دو. عبادتوں کے اختتام کے بعد بھی اللہ کا ذکر, یعنی عبادتیں تو اللہ کا ذکر ہی ہیں لیکن ان عبادتوں کا اثر یہ ہوتا ہے بندے پر کہ جب یہ عبادتیں اللہ تعالیٰ کی قبول ہوتی ہیں تو بندہ ان عبادتوں کے اختتام پر بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں ہم نماز پڑھ لی, ہم نے سلام پھیر لیا,
फौरन हम क्या करते हैं, अल्लाह के जिक्र में लग जाते हैं। हमने रमज़ान के रोज़े रख लिए और रोज़े का अख्तिताम हुआ तो ईद के दिन अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, ईद उल अज़हा में अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं। तो हज में भी क्या है कि जब इबादत मुकम्मल हो जाए तो ऐसा नहीं कि अब अल्लाह ताला से गाफिल हो जाओ, अब ये समझो कि अब तो हक अदा हो गया, अब हम अपनी दुनियादारी में मशगूल हो जाएं। फ़ैदा फ़रग़ तफ़नसब व इला रब्बिका फ़रग़ब, जैसे ही फारिग हो जाओ तो फ़ौरन अल्लाह के सामने खड़े होकर के अल्लाह की इबादत में, अल्लाह ताला के जिक्र और अस्कार में अपने आप को मशगूल कर दो। इसलिए आप देखिए जुमा के मौके पर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वइदा इदा नूदिया लिस्सलाति मिल यौमिल जुमुअति फसअउ इला ذِكْرِ اللَّهِ वज़रुल बै, अल्लाह ने फरमाया जब जुमा के लिए अजान दी जाए तो क्या करो, कारोबार छोड़ के अल्लाह के जिक्र की तरफ चल पड़ो। फसअउ इला ذِكْرِ اللَّهِ, नमाज अल्लाह का जिक्र है, खुतबा सुनना अल्लाह का जिक्र है। फिर उसके बाद क्या है, नमाज खत्म होगी जुमा की तो अब क्या है, दुनिया में मशगूल हो जाना है। फरमाया वइदा क़ुज़ियतिस सला फंतशिरु फिल अर्दी वब्तगु मिन फज़लिल्लाह वज़कुरुल्लाह कसीरा, नमाज खत्म होने के बाद जमीन पे अल्लाह का फजल तलाश करो और कसरत से अल्लाह का जिक्र करो। जुमा भी अल्लाह का जिक्र है, और ऐसा नहीं कि जुमा की नमाज जो इतनी अहम तरीन नमाज है वो खत्म हो गई तो बस अब दुनियादारी में ही मशगूल रहना है। अल्लाह का जिक्र जो है वो कभी भी खत्म नहीं होना चाहिए। इसलिए कुरान मजीद में किसी इबादत के साथ कसीर का लफ्ज़ नहीं आता है जिस तरह जिक्र के साथ आता है। आप तौर पर आप देखेंगे कि जब भी जिक्र का, अल्लाह ताला के जिक्र का बयान आता है तो उसके साथ कसीर का लफ्ज़ आता है कि कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करो। तो आप देखिए कि इबादतों के बाद, यानी बंदा क्या होता है ना, बाज़ मरतबा अल्लाह ताला गफलत के मकाम पर बंदे को पकड़ता है, और जहां गफलत का मकाम होता है वहां खुसूसी तौर पे जो है ना वो, तो ये क्योंकि क्या होता है ना, जब एक इबादत का माहौल बना हुआ है और उस इबादत के माहौल में निस्बतन नफ्स के लिए आसान होता है अल्लाह ताला के जिक्र असकार में, अल्लाह ताला की याद में, अल्लाह ताला की इबादतों में मशगूल रहना। पर जो इज्तिमाई इबादत का माहौल जैसे खत्म होता है ना, नफ्स फौरन दुनिया परस्ती की तरफ और नफ्स फौरन अपनी शहवात को, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने की तरफ मायल हो जाता है, और एक इज्तिमाई इबादत के ख़त्म होने पर गफलत के आ लेने और पकड़ लेने का डर ज़्यादा होता है। इसलिए जब इज्तिमाई इबादत का मरहला ख़त्म होता है तो हुक्म दिया जाता है अब इनफरादी इबादत पर तवज्जो दो, यानी जो इज्तिमाई इबादत हमने की, रमज़ान में रोज़े रखे, हज में सब लोगों के साथ हज किया, जुमा में सबके साथ नमाज पढ़ी, अब तन्हा हो गए तो ऐसा नहीं है कि अब बिल्कुल अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाना है, उसके बाद तन्हाई में भी अल्लाह का जिक्र करना। इसलिए रमज़ान ख़त्म हुआ जो कि इज्तिमाई इबादत का महीना था तो फौरन हुक्म दिया गया कि अब ईद की नमाज पढ़नी है, और शव्वाल में फिर 6 रोज़े अलग से रखने, ताकि वो जो एक तरबियत आपकी हुई है उस इबादत के ज़रिए से, वो माहौल के तब्दील होने के साथ जो मिजाज अल्लाह ताला के जिक्र का बना है, जो एक रवैया अल्लाह ताला के जिक्र का बना है, वो ख़त्म ना हो जाए। तो जो आप हज करने के लिए गए हैं तो हज में मामला ये नहीं होना चाहिए कि हज खत्म हो गया तो हज के साथ अल्लाह के जिक्र, अल्लाह की इबादत, अल्लाह के साथ मोहब्बत, अल्लाह के साथ खुलूस का जो एक ताल्लुक इन मुबारक अय्याम में बना था, वो अय्याम ख़त्म होते ही अल्लाह से ताल्लुक कमज़ोर पड़ जाए, अल्लाह से ताल्लुक ढीला हो जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ तवज्जो कम हो जाए, दिल दुनिया की तरफ रागिब हो जाए और सामान्य ऐशो इशरत की तरफ दिल मायल हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब तुम अपने मनासिक अदा कर लो, फज़कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम, अब होता ये था कि जो मक्का के मुशरिकीन थे वो हज के अय्याम के बाद बड़े बड़े मेले लगते थे, बाजार लगते थे, और वो वहाँ उनकी तहजीब और उनके कल्चर का वो बहुत अहम हिस्सा होते थे वो मेले और बाजार, और वहाँ के जो बाजार होते थे वो महज बाजार नहीं होते थे, वो मेले होते थे, वहाँ पर शायरी की मजलिसें होती थी, और क्योंकि वो एक ट्राइबल कल्चर था, एक कबाइली माशरा था, और कबाइली माशरे में अपने बाप दादों पर फख्र करना ये बड़ी अहम बात मानी जाती थी। अरबी शायरी में भी आप पढ़ेंगे तो बकसरत आपको जो मजामीन मिलेंगे वो अपने बाप दादों पर उनके कारनामों पे फख्र और मबाहर। तो फरमाया जैसे तुम अपने बाप दादों का जिक्र करते हो, जिक्र करते रहे हो, वैसे ही अल्लाह का जिक्र करो, औ अशद्द ज़िक्रा, बल्कि उससे भी ज्यादा शदीद जिक्र करो, और कभी कभी बल के माने में भी आता है कुरान मजीद में, इसकी और भी मिसालें मौजूद हैं, इंशाल्लाह ताला भी मैं आगे बताऊंगा। तो ये उनका मिजाज ये था कि वो मेलों में जमा होते और अलग अलग कबीले के लोग अपने बाप दादों के कारनामे जिक्र करते, हमारे बाप दादों ने ये किया, हमारे बाप दादों ने वो किया। तो अल्लाह ने फरमाया जब तुम अपने मनासिक पूरे कर लो हज के तो फिर अल्लाह के जिक्र से गाफिल मत हो जाओ, अल्लाह का जिक्र करो वैसे ही जैसे तुम अपने बाप दादों का जिक्र करते हो, औ अशद्द ज़िक्रा, बल्कि अल्लाह का जिक्र तो और शदीद होना चाहिए, अल्लाह ताला की नेमतों का बयान, अल्लाह ताला की हम्द व सना, अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ तो और भी शदीद होनी चाहिए। तो ये अल्लाह ताला ने जो है ना वो एक हमको हुक्म दिया है ख़ास तौर पे हज के मुतालिक, और हज के अलावा भी इबादतों में आप ये देखेंगे कि बंदा जब इज्तिमाई
इबादतों से फारिग हो जाए, तो इबादत से फारिग होने का मतलब अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक मुनकता कर लेना नहीं है। हमारी सांस की आखिरी डोर तक के अल्लाह से हमारा ताल्लुक इस्तवार रहना चाहिए और बढ़ता रहना चाहिए। हमारा ताल्लुक अल्लाह ताला से किसी मरहले में जाकर के ख़त्म नहीं होना चाहिए, बढ़ता रहना चाहिए। और जो असरात इबादतों से हम हासिल करते हैं, उन असरात को बाकी रखने के लिए ज़रूरी है कि उन इबादतों के अख्तिताम के बाद भी अल्लाह के जिक्र से उन असरात को ताज़ा रखें। इसलिए आप देखेंगे कि रमज़ान का महीना ख़त्म होने के बाद बाज़ मरतबा ये होता है ना, ईद ही के दिन आदमी ऐसे छोड़ता है जैसे लगता है कि उसको जेल से छोड़ दिया गया, जैसे बाद शैतान जो है ना, वो शैतान जो है वो रमज़ान के महीने के बाद शव्वाल आती आज़ाद हो जाता है। ऐसे ही ईद के दिन आप देखेंगे बाद मुसलमानों की हालत ऐसी होती है कि शैतान के साथ ये भी गोया कि रमज़ान की कैद में कैद थे, रमज़ान की जेल में कैद थे, और रमज़ान ख़त्म होती शव्वाल में ऐसा लगता है कि इनकी नफ्स को आज़ादी मिल गई है। ऐसे लोग ईद में गोया कि अपनी आज़ादी की खुशी मना रहे होते हैं। हालांकि ईद की खुशी भी क्या है, अल्लाह के जिक्र की खुशी। ईद में भी हमको क्या करना है, अल्लाह ताला की तकबीरात, अल्लाह की अजमत का बयान, अल्लाह की कबीराई का बयान करना है, और उसकी अजमत ही का हवाला देने के लिए, उसकी अजमत ही का एतराफ़ करने के लिए नमाज भी पढ़ते हैं हम ईद की। तो उससे क्या होता है कि आप रमज़ान में जो कुछ आपने गेन किया है ना, उसको आप सिक्योर कर लेते हैं, उसको आप महफूज कर लेते हैं। इबादतें करना अपनी जगह पर बहुत अहम है, फिर उन इबादतों की हिफाजत करना भी बहुत अहम होता है। बाज़ मरतबा आदमी रमज़ान में खूब मेहनत करता है और अच्छी खासी नेकियां जमा कर लेता है, और ईद के साथ ही उन नेकियों को लुटाना, उनको बर्बाद करना, उनको ज़ाया करना शुरू कर देता है। यही मामला हज का भी होता है कि हज तो आदमी ने बड़ी दिल जमाई और दिलचस्पी और इखलास के साथ किया, लेकिन जैसे ही हज ख़त्म हुआ अब वो फ़ौरन दुनियादारी में मशगूल हो गया। बल्कि बाज़ लोगों के बारे में तो कहा गया कि जैसे ही हज की वापसी की फ्लाइट पे बैठे तो बैठ करके वहाँ पर टीवी पर फिल्में देख रहे हैं, यानी हज के अभी हज करके आया है लेकिन अब यहाँ हज ख़त्म और वहाँ अल्लाह से ताल्लुक़ ख़त्म हुआ। तो इबादत ख़त्म होती है इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह से ताल्लुक़ ख़त्म हो जाए। इबादत ख़त्म होने का ये मतलब नहीं होना चाहिए कि अल्लाह से ताल्लुक़ ख़त्म हो जाए, बल्कि इबादत के अल्लाह के यहाँ पे मकबूल होने की अलामत यह है कि इस इबादत से पहले जैसा आपका अल्लाह से ताल्लुक़ था, इबादत के बाद वो ताल्लुक़ और मजबूत हो जाए। अल्लाह से इस इबादत से पहले जो क़ुर्बत थी, ये इबादत अल्लाह को आपसे और करीब करने वाली, आपको अल्लाह ताला से और करीब करने वाली बन जाए, आपके तकवा के मेयार को बढ़ा दे, आपकी दीनदारी के मेयार को बढ़ा दे, आपके दिल में खशियत को बढ़ा दे, तो ये इबादत के गोया की एक तरह से अल्लाह के यहाँ पे मकबूल होने की अलामत है। एक आदमी हज करने गया, हज करने से पहले भी वो बदकार था, बदअमल था, हज करके आया उसकी बदअमली और बदकिरदारी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये गोया की एक तरह का इशारा इस तरफ कि उसका हज मकबूल नहीं हुआ, उसका हज कबूल नहीं हुआ। इबादतें अगर अल्लाह ताला के यहाँ कबूल होती हैं तो वो तकवा का फल देती हैं, वो तकवा पैदा करती हैं, वो अल्लाह से कुर्बत पैदा करती हैं। और जो इबादतों का एक इम्पैक्ट है, जो इबादतों के नफ्स पर असरात होते हैं, उन असरात को बाकी रखने के लिए ज़रूरी है कि उन इबादतों के अख्तिताम पर जिक्र से उनको घेर दिया जाए, जिक्र से उन इबादतों को कंटिन्यू किया जाए। तो फरमाया जैसे तुम अपने बाप दादों का जिक्र करते हो वैसे अल्लाह का जिक्र करो, बल्कि उससे भी ज़्यादा शदीद, अशद्द जिक्रा, और भी शदीद। अब अशद्द में जो है वो क्वांटिटी भी आ गई कि ज़्यादा कसरत से जिक्र करो अल्लाह ताला का, जैसे अपने बाप दादों का जिक्र करते हो उससे भी ज़्यादा कसरत से अल्लाह का जिक्र करो। और अशद्द में क्वालिटी भी आ गई कि वो जो जिक्र की क्वालिटी है वो भी शदीद होनी चाहिए, यानी एक तो कसरत से जिक्र करो और दूसरा इखलास अल्लाह ताला के जिक्र में ज़्यादा होना चाहिए। और इखलास कैसे होता है, जिक्र में इखलास ये है कि जब आप अल्लाह ताला का जिक्र कर रहे हो तो तवज्जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ, दिल का हुजूर, दिल का मैलान अल्लाह ताला की तरफ ज़्यादा होना चाहिए। यानी जिक्र में अशद्द में एक तो कसरत से अल्लाह का जिक्र करो, सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करो, कसरत से दुआएँ करो, कसरत से नमाजें पढ़ो, और उसके बाद ये कि उसमें तवज्जो भी तुम्हारी ज़्यादा होनी चाहिए अल्लाह की तरफ। यानी एक तो जिक्र हमारे यहाँ होता है ना मशीनी किस्म का जिक्र होता है कि आदमी ने हाथ में कोई तस्बीह ली हुई है या कोई मशीन, और उलमा ने तो इनको बिदअत ही कहा है, लेकिन वो देखने में ही आता है कि वो पढ़ ही जा रहा है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और यहाँ वहाँ देख भी रहा है, कारोबार भी कर रहा है और बातें भी करता जा रहा है, और बस वो जिसे बस जबान से एक लफ्ज निकल रहा है वो भी ठीक तरह से नहीं निकल रहा, और वो बस सीन की आवाज़ आ रही है आहिस्ता आहिस्ता। तो अगर सुभान अल्लाह बोल रहे हो, सुभान अल्लाह इतना प्यारा कलीमा है, अल्लाह ताला को दुनिया के हर ऐब हर नुक्स हर कमी से पाक होने का इकरार कर रहे हैं सुभान अल्लाह बोल करके, इतना अजीम कलमा है, ये जब निकले तो सिर्फ जबान से ना निकले, ये दिल की गहराई से निकले। जिक्र में इखलास ही है
कि जब आप बोल रहे हो तो आप समझ रहे हो कि आप क्या बोल रहे हैं, आप अल्हम्दुलिल्लाह बोल रहे हैं, इतना प्यारा कलीमा है। लगे फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है। तो जब आप अल्हम्दुलिल्लाह बोल रहे हैं तो सिर्फ जबान से अल्हम्दुलिल्लाह ना निकले बल्कि दिल की गहराई से वो अल्हम्दुलिल्लाह निकले, वो शुक्र का एहसास, वो अल्लाह के लिए तारीफ का एहसास वो आपके दिल के अंदर पैदा हो। आप अल्लाह अकबर बोल रहे हैं तो वो अल्लाह अकबर आपके दिल की सदा होनी चाहिए। आप नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज में आपका दिल हाजिर होना चाहिए। आप रोजे रख रहे हैं, रोजे में आपका जिक्र अल्लाह का दिल, अल्लाह के लिए आपके कुर्बानी का एहसास वो आपके दिल में ताज़ा होना चाहिए। तो अशद्द ज़िक्रा, अपने बाप दादा से ज़्यादा अल्लाह का जिक्र करो। तो शिद्दत में कसरत भी है, क्वांटिटी भी और क्वालिटी भी जो तुम्हारे जिक्र की होनी चाहिए वो हाई होनी चाहिए, शदीद होनी चाहिए, उसमें तुम्हारा कल्ब हाजिर होना चाहिए। और ये जिक्र जो है वो मुख्तलिफ तरीक़ों से होता है, यानी आमतौर पर जब हम उर्दू में जिक्र कहते हैं तो जिक्र का मतलब सिर्फ जबान से अस्कार होते हैं, पर जिक्र जो है वो हर तरह की चीज़ को शामिल है। दिल में अल्लाह को याद करना ये भी जिक्र है, दिल में हमेशा अल्लाह ताला याद रहे बंदा उसका, उसके दिल में हमेशा जो है ना अल्लाह की आयात पे गौर व फिक्र करना, अल्लाह ताला के बारे में सोचता रहना, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह का खौफ, अल्लाह पे तवक्कुल, दिल में अल्लाह ताला को याद करते रहना, फिर जबान से अल्लाह का जिक्र करते रहना, फिर मुख्तलिफ आमाल जो है वो भी जिक्र होते हैं, खासतौर पर जब आप अरफा से फारिग होते हैं, उसके बाद मुजदलफा से मीना में आते हैं, तो मीना में आप जबान से भी अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, आप रमी जमरात कर रहे हैं ये भी अल्लाह ताला का जिक्र है, आप तवाफ हिफाजा कर रहे हैं ये भी अल्लाह ताला का जिक्र है, आप कुर्बानी कर रहे हैं ये भी अल्लाह का जिक्र है। तो क्वालिटी और क्वांटिटी और फिर वैरायटी भी, यानी इबादत में वैरायटी भी होनी चाहिए। हाँ, अलग अलग तरीके से अल्लाह का जिक्र करो, दिल में भी अल्लाह को याद कर रहे हो, जबान से भी अल्लाह को याद कर रहे हो, और फिर वो जो आमाल तुम कर रहे हो मीना में रहते हुए वो भी उसमें क्या हो रहा है, अल्लाह ही को याद किया जा रहा है। रमी जमरात में आप बिस्मिल्लाह अकबर बोल करके कंकरी मार रहे हैं, आप जानवर जबा कर रहे हैं तो अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, आप तवाफ कर रहे हैं तो अल्लाह ताला का जिक्र कर रहे हैं। तो अशद्द जिक्रा, तीनों तरह की शिद्दत होनी चाहिए, कसरत भी होनी चाहिए और अदद में भी होना चाहिए और क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, तवज्जो इखलास और खुशू होना चाहिए और वैरायटी होनी चाहिए, अलग अलग तरीके से अल्लाह ताला का जिक्र करना। और ये नफ्स को जो है ना वो बिल्कुल ईमान वाला बंदा नफ्स के साथ ऐसे ही करता है, है ना। गालिबन बाज़ रिवायतों में आता है, हदीस है कि क्या है कि इंसान जो है ना वो अपना बात सलफ का कौल है, अल्लाह के नबी की हदीस है कि वो जैसे शैतान जो होता है ना उसको वो ऐसे थका देता है इंसान अपने शैतान को, जैसे एक जो मुसाफिर होता है वो अपने ऊँट को थका देता है, जैसे ऊँट को मुसाफिर थका देता है ना, कभी ऊँट पर आदमी सवारी कर रहा है और लंबा सफर उसको करना है, तो एक मंजिल आती है, ऊँट को लगता है कि मेरा जो मालिक है वो इस मंजिल पर रुक जाएगा और मुझे आराम मिलेगा, लेकिन उस मंजिल पर रुक करके फौरन फिर चलने लगता है, फिर चलने लगता है, फिर ऊँट हमेशा ये सोचता है कि अब रुकेगा, अब मंजिल का आ जाएगी, अब सफर का इंतजाम होगा, पर वो मालिक जो है वो चलता रहता है यहाँ तक कि ऊँट थक जाता है। तो ऐसे शैतान हमारे पीछे लगा हुआ होता है, हमको इबादतों से रुकता है, हमने एक इबादत शुरू कर दी, अब शैतान सोच रहा है ठीक है नमाज पढ़नी शुरू कर दी है, अब नमाज पढ़ करके इसको मैं दुनिया के काम में लगा दूंगा, नमाज पढ़ी अस्कार में मशगूल हो गया, अस्कार में मशगूल हो जाता है, शैतान को लगता है बस ये जिक्र से फारिग हो जाए तो उसका दिल मैं दुनिया की तरफ मायल कर दूंगा, कुरान पढ़ने लगा, कुरान पढ़ करके फारिग हुआ, अब सोचते हैं मैं इसको दुनिया के काम में मायल कर दूंगा, वो अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सुलूक करने लगा, वहां से फारिग हुआ, अब शैतान सोचता है इतने भी बच कर देगा, अब वो अल्लाह ताला की दीन की दावत में लग गया। यानी मुसलसल अपनी नफ्स को अल्लाह ताला की इताअत और इबादत के काम में लगा करके रखना, कहीं पर कोई ऐसा लंबा गेप नहीं आना चाहिए, क्योंकि जितना गेप आएगा, जितनी गफलत होगी, शैतान पर हमारा कब्जा उतना ही शदीद होता जाएगा। तो इबादतों में गेप नहीं आना चाहिए, तनव्वु होता रहे, ठीक है, बाद मरतबा एक किस्म की इबादत आदमी बहुत लंबे वक्फे तक नहीं कर पाता, तो तनव्वु लाइए इबादत में। आप अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, दिल उस तरफ मायल नहीं हो रहा, आप सदका करने लग जाएं, सदका कर रहे हैं, उतनी माली हैसियत नहीं है, आप अल्लाह की दीन की दावत में लग जाएं, उलमा के बयान शेयर करिए ग्रुप्स में, व्हाट्सअप पर, सोशल मीडिया पर, और हदीसें अल्लाह के नबी सल्लम की जो ऑथेंटिक हैं और मुख्तलिफ अल्हम्दुलिल्लाह दावती इदारे वो इस तरह के इमेजेस बना करके रखते हैं, कुछ नहीं आपके पास फुर्सत है, आप इसी काम में लगे रहिए, अल्लाह के दीन की दावत को आम करिए, उससे फरागत हो गई, कुरान मजीद पढ़िए, कुरान मजीद पढ़ते पढ़ते अब एक जो है ना वो बाज़ मरतबा तबीयत उकताहट महसूस करने लगती है तो सुनना कर शुरू कर दीजिए, कुरान सुन रहे हैं अब उसके बाद दुआओं की तरफ मायल हो जाइए, यानी अपने दिन को खैर के कामों में भर दो बिल्कुल, कि कोई लम्हा तुम्हारा जो है ना, कोई लम्हा, कोई सेकंड, कोई मिनट अल्लाह ताला की इबादत के खिलाफ ना हो। जब ये होता है ना तो फिर इंसान जो है वो अपनी दुनियावी उमूर में भी वो इबादत ही की नियत करने लगे, ठीक है खाना भी खाना है तो ये सोचे कि मैं अल्लाह ताला की इताअत के लिए अपने जिस्म को मजबूत करने के लिए खाना खा रहा हूँ, तो भी इबादत बन गया। इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ कि जो समझदार लोग होते हैं वो अपनी मामूलात को भी अपनी नीयत से इबादत में कन्वर्ट कर लेते हैं, वो नहाते भी हैं तो ये सोच करके नहाते हैं कि नज़ाफत और तहारत ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो उनका नहाना भी उनके लिए इबादत बन जाते हैं,
वो झाड़ू भी मारते हैं तो सोचते हैं अल्लाह ताला ने तहारत को निस्फ ईमान करार दिया है, तो लड़की औरत घर में झाड़ू मार रही है, सफाई कर रही है, वो भी उसकी इबादत बन जाता है। तो वैरायटी होनी चाहिए इबादतों के अंदर। फमिन अन्नासी मैं यकूलू रब्बना आतिना फिद दुनिया वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक। अब लोगों में दो तरह के लोगों का जिक्र हो रहा है, फरमाया जा रहा है कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो कहते हैं रब्बना, ए हमारे रब। रब्बना असल में ये रब का मतलब होता है रब, और ना मतलब हमारे, और मुजाफ मुजाफ इलैह से पहले इसको जो रब्बना के ऊपर बा पर जबर लगा है ये इस बात की अलामत है कि इससे पहले या था जो महजूफ हो गया है, तो निदा की वजह से जब वो मुजाफ जो है वो मनादे बनता है तो उस पर जबर लगा दिया जाता है। तो रब्बना यानी ए हमारे रब। आतिना फिद दुनिया, कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं अल्लाह ताला हमको दुनिया दे, दुनिया में दे। वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक, और ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होता। यानी दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो दुनियादार, उनकी सारी तगोदों सारी मेहनतों सारी कोशिशों का महवर और मरकज दुनिया होती है, वो सुबह शाम दुनिया ही के बारे में सोच रहे होते हैं, उनकी फिक्रमंदियों का मरकज व महवर दुनिया होती है, उनका टेंशन उनकी फिक्र सिर्फ दुनिया को लेकर के होती है, दुनिया कमाना माल कमाना करियर बना लेना ऊंचे बंगलों की ख्वाहिश और अपनी शहवात को तस्कीन पहुंचाने की ख्वाहिश, वो दुनिया के बाहर जाकर के सोचते ही नहीं है। वो ये समझते हैं कि मौत जिंदगी का खात्मा है, तो वो जो भी आरजू करते हैं दुनिया ही की आरजू करते हैं, हत्ता कि अल्लाह ताला की हुजूर में भी होते हैं तो वो सिर्फ दुनिया ही तलब कर रहे होते हैं, माल तलब कर रहे होते हैं, औलाद तलब कर रहे होते हैं, बीवी तलब कर रहे होते हैं, जाहो हशमत मनसबो वजाहत तलब कर रहे होते हैं, सिर्फ दुनिया ही उनका मंजिल मकसूद बन जाती है। तो वो अल्लाह ताला से, यानी आदमी की दुआएं जो है ना, वो जैसे कहा जाता है ना कि कुल्लो इनाइन यतरशहु बिमाफी, कि हर बर्तन से वही निकलेगा जो उसके अंदर होगा। तो दुआएं जो है ना वो हमारी सोच का एक मजहर होती है। बाज़ लोगों को आप देखेंगे उनकी दिल में, क्योंकि दुनिया के अलावा कुछ है नहीं, तो उनकी दुआओं में भी दुनिया के अलावा कुछ नहीं होता, और ये बहुत फिक्रमंदी की बात है। हमको खुद अपनी दुआओं पर गौर करना चाहिए कि हम अपनी दुनिया में अल्लाह से आखिरत कितनी तलब करते हैं। बाज़ लोग दुनिया में ना उनकी दुआएं में आप देखेंगे सिर्फ दुनिया होती है, माल चाहिए, जायदाद चाहिए, सेहत चाहिए, औलाद चाहिए, बड़े बंगले चाहिए, घरों की ख्वाहिश, मतलब हर दुआ जो है ना वो दुनिया से शुरू होती है, दुनिया पे ख़त्म होती है। तो जब बंदा दुनिया ही को अपना महवर और मकसद बना लेता है तो उसकी दुआओं में भी उसका ये सोच उसकी फिक्र छलकती कि वो सिर्फ दुनिया ही मांग रहा है। हमको बहुत ये खतरनाक बात है, और ये एक जो है ना एक रेड फ्लैग है, उसकी तरफ हमको तवज्जो देनी चाहिए, और हमको सोचना चाहिए कि हम दुआओं में अल्लाह ताला से क्या मांगते हैं, सिर्फ दुनिया मांगते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया ऐसे लोगों के लिए तो आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, दुनिया में अल्लाह उनको जो देना होता है देता है, पर उनको आखिरत में कुछ नहीं मिलता। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी प्यारी दुआ है कि अल्लाहुम्मा ला तजअली दुनिया अकबर हम्मिना, अल्लाह ताला दुनिया को हमारी सबसे बड़ी फिक्रमंदी मत बना। ठीक है, दुनिया है तो दुनिया भी हमारी फिक्र का एक महवर होगी, हर ये कोई बड़ी बात नहीं कि इंसान औलाद की ख्वाहिश करे, माल की ख्वाहिश करे, हुस्न की ख्वाहिश करे, बीवियों की ख्वाहिश करे, ये हराम नहीं है, ये मना नहीं है, तो हमारी फितरत का हिस्सा है, लेकिन सिर्फ दुनिया ही इंसान का मंजिल मकसूद बन जाए, वही उसका महवर व मरकज बन जाए, वही उसकी सबसे बड़ी फिक्र बन जाए, वही उसका कुल हासिल बन जाए, और उसके आगे उसकी सोच जाए ना, उसकी चाहत और उसकी तलब उसको आखिरत की तरफ मायल ना करे, ये खतरनाक है। फिर ऐसे लोग इनकी दुआओं में भी जब भी ये मांगते हैं सिर्फ दुनिया ही मांग रहे होते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ने फरमाया इनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, और उनमें से कुछ वो हैं, यानी दो किस्म के लोग होते हैं, एक वो जिनका सारा महवर और मरकज दुनिया, क्योंकि वो समझते हैं कि मौत के बाद दुनिया खत्म हो जाने वाली। وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, और कुछ लोग वो हैं जो कहते हैं अल्लाह ताला दुनिया में भी हमको हसना दे, وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً, और आखिरत में भी हमको हसना अता फरमा। हसना ये जो है नकीरा आया है, और नकेला जो है वो उमूम पे दलालत करता है। तो अल्लाह दुनिया में भी हर तरह की भलाई खैर नेकी अता फरमा, और आखिरत में भी खैर अता फरमा। वकीना अजाब अन्नार, और हमको जहन्नम की आग से बचा, जहन्नम के अजाब से बचा। तो ये दूसरी किस्म के लोग हैं जो अहले ईमान हैं, वो दुनिया में भी अपना हिस्सा नहीं भूलते। अल्लाह ने फरमाया वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, दुनिया में जो तुम्हारा हिस्सा है उसको मत भूलो। तो दुनिया में भी हसना मांगते हैं, दुनिया का हसना क्या है, इल्म दुनिया का हसना है, अमाल दुनिया का के हसनात में से है, बीवी दुनिया की बेहतरीन माल है, औलाद की ख्वाहिश अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसान के लिए रखी है,
घर की ख्वाहिश करना और सवारियों की ख्वाहिश करना, जायदाद की ख्वाहिश करना, प्रॉपर्टी की ख्वाहिश करना, ये सारे हसनात हैं। तो दुनिया में भी अल्लाह ताला से हसना मांगते हैं और आखिरत में भी अल्लाह ताला से हसना मांगते हैं। आखिरत के हसनात क्या हैं? आखिरत का सबसे बड़ा भाई, आखिरत की सबसे बड़ी भलाई है जन्नत। लिल्लदीन अहसनुल हुस्ना व ज़ियादा, अल्लाह ने फरमाया जो लोग नेकी का काम करते हैं उनके लिए हुस्ना है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्ना की तशरीह करते हुए फरमाया यहाँ पे हुस्ना से मुराद जन्नत है, व ज़ियादा और ज़ियादा से मुराद अल्लाह ताला का दीदार है। तो आखिरत में असल हसनात तो जन्नत है, लेकिन जन्नत से पहले भी कब्र में अजाब से छुटकारा मिल जाए, कब्र की नेमतें मिल जाएं, हश्र में अल्लाह ताला का हिसाब किताब आसानी से हो, अर्श के साए के नीचे जगह मिल जाए, हौज़े कौसर का जाम पीने के लिए मिल जाए, हिसाब किताब में आसानी हो जाए, बल्कि बगैर हिसाब किताब के अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल फरमा दें, तो आखिरत के भी बहुत सारे हसनात हैं। ईमान वाला बंदा बहुत समझदार होता है और जब अल्लाह के हुजूर में हाजिर होता है तो उसको याद रहता है कि मैं दुनिया में भी अल्लाह ताला का मोहताज हूँ और आखिरत में भी अल्लाह ताला का मोहताज हूँ। और दुनिया की भी कोई भलाई, नेकी, अच्छाई, नेमत बगैर अल्लाह के दिए नहीं मिल सकती और आखिरत की भी कोई भलाई, नेकी और अच्छाई अल्लाह के दिए बगैर नहीं मिल सकती। तो अपनी दुआ में दुनिया और आखिरत दोनों को जमा करता है और ये बड़ी प्यारी दुआ है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना व क़िना अज़ाबन्नार। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल से आप में से बेशतर लोग, बल्कि सभी लोगों की इनको दुआ याद है। हमारे यहाँ बच्चों को बहुत कम उम्र में बचपन से ही ये दुआ याद करा दी जाती है, उससे आपको इस दुआ की अहमियत समझ में आ सकती है, क्योंकि ये दुआ जो है ना जामे दुआ है। जामे यानी कम लफ्जों में बंदा सब कुछ मांग लिया उसने ना, दुनिया की हसनात भी मांग ली, आखिरत की हसनात भी मांग ली, और सबसे खतरनाक चीज है वकीना अज़ाबन्नार, हमको जहन्नम के अजाब से बचा, यही तो कामयाबी है। अल्लाह ने फरमाया फमन ज़ुज़िया अनिन नार व उदखिल अल जन्नत फकत फाज, जो जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए वही शख्स असल में कामयाब है। तो असल कामयाबी तो यही है कि आखिरत में जहन्नम से निजात मिल जाए, अल्लाह ताला हमको जन्नत के अंदर डाल दे। तो ये दुआ इस माना में बड़ी जामे दुआ है कि इसमें हर तरह की नेमतें शामिल हो गई, दुनिया की भी सारी नेमतें शामिल हो गई और आखिरत की भी सारी नेमतें शामिल हो गई। तो बंदा जब भी हसना बोले तो उसके तसव्वुर में जो भी नेकी वो सोचना चाहे, जो भी भलाई वो सोचना चाहे, जो भी नेमत वो सोचनी चाहे, वो रब्बना आतिना फिद दुनिया बोलेगा, उसके जहन में वो सारी नेमतें आ सकती हैं और वो उसका उसकी नीयत में वो सारी नेमतें हो सकती हैं। और आखिरत में भी हसनात की एक लंबी फहरिस्त है, वक़िना अज़ाबन्नार, और हमको जहन्नम की आग से बचा, क्योंकि सबसे खतरनाक चीज़ तो यही है कि बंदा जहन्नम से बच ना पाए, और जहन्नम का अजाब सबसे शदीद तरीन अजाब है। और ईमान वाला बंदा पूरी जिंदगी जहन्नम के डर में जीता है और खौफ में उस पर लर्जादारी रहता है कि कहीं जहन्नम के किसी अजाब का मुस्तहिक मैं अपने अमल की वजह से ना हो जाऊं। इसलिए आप देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि जो अहले ईमान होते हैं वो जहन्नम के अजाब को बहुत बड़ी चीज समझते हैं और वो अल्लाह ताला से दुआ करते रहते हैं कि रब्बना सरिफ अन्ना अजाब जहन्नम इन अजाबहा काना गरामा, अल्लाह ताला हमको जहन्नम के अजाब से बचा करके रखना, क्योंकि जहन्नम का अजाब बहुत बड़ा जुर्माना है। छोटी सी गलती, छोटी सी राहत, छोटी सी लज्जत के लिए जहन्नम के अजाब को मुस्तैक हो जाना, ये बहुत बड़े नुकसान की बात है। तो ये दो लोगों का कैरेक्टर होता है और खास तौर पे हज के हवाले से इन दो कैरेक्टर्स का बयान हुआ है कि एक बंदा वो है जो सिर्फ दुनिया ही को अपना कुल माल समझता है और दुनिया ही के पीछे लगा हुआ है, हत्ता कि इबादत हज के मौके पर भी उसको अल्लाह और आखिरत नहीं याद आ रही, उसको दुनिया ही याद आ रही। और दूसरे किस्म के लोग वो हैं जो दुनिया में भी अल्लाह से हसनात तलब करते हैं, और इससे हमको ये बात पता चली कि दुनिया का खैर तलब करना कोई बुरी चीज़ नहीं है। ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला ने आपको दुनिया का खैर तलब करने से रोका है, और बल्कि हमारे दीन का हुस्न है कि आप दीन और दुनिया दोनों को एक साथ जमा कर सकते हैं। हमारे यहाँ नेकी का वो तसव्वुर नहीं है कि अगर आपको नेक बनना है तो दुनिया से कट जाना है, दुनिया से फिर जाना है, संन्यास ले लेना है, जोगी बन जाना है। नहीं, आप दुनिया में रहें, दुनिया में जो अल्लाह ताला ने लज्जत के सामान रखे हैं उनसे भी फायदा उठाइए। अल्लाह ने फरमाया कुल मन रमा ज़ीनतल्लाही लती अखरजा लिबादी वत्तय्यिबाती मिनर रिज़्क, कि कौन है जो उन जीनतों को हराम करता है जो अल्लाह ताला ने अपने बंदे के लिए पैदा की है और पाकीज़ा रिस्क है, अल्लाह ने हराम नहीं किया। आप दुनिया की जो लज्जतें हैं, हलाल लज्जतें, उनसे फ़ायदा उठाइए, अल्लाह ताला आपको मना नहीं करता। हाँ, लेकिन ये लज्जतें आपका मंजिल मकसूद नहीं होना चाहिए। आप क्या असल महवर, आपका असल मकसद ये लज्जतें नहीं होनी चाहिए। जो चीज़ दुनिया में ज़रूरत की चीज़ है, ज़रूरत और मकसद में फ़र्क करना चाहिए। आपकी ज़रूरत है, आप तलब करें, पर ये ज़रूरत आपका मकसद नहीं बन जाना चाहिए। ईमान वाले के ज़िंदगी का मकसद आखिरत होता है, दुनिया उसकी ज़रूरत है, तो ज़रूरत भर अल्लाह ताला से तलब करता है, लेकिन जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है,
ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है, उसका दिल नहीं लग रहा यहाँ पे, उसका दिल हमेशा आखिरत में लगा रहता है। उलाइक लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू वल्लाहु सरीउल हिसाब, ये वो लोग हैं कि उनकी कोशिशों के बदले में अल्लाह ताला उनको हिस्सा देगा। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्द हिसाब लेने वाला है। ये वो लोग हैं जिनके लिए हिस्सा है जो कुछ उन्होंने कमाया। अब यहाँ पे कौन लोग मुराद है? एक कॉल तो ये है कि उलाइका से मुराद दोनों लोग हैं, यानी जिन्होंने दुनिया मांगी उनकी कोशिशों के नतीजे में अल्लाह ताला उनको दुनिया देगा, और जिन्होंने दुनिया और आखिरत दोनों मांगी तो अल्लाह ताला उनको दोनों देगा। एक कॉल तो ये है। दूसरा कॉल की उलाइका से दूसरी कैटेगरी के लोग सिर्फ मुराद है, कि दूसरी किस्म के लोग वो हैं, इनको अल्लाह ताला इनका बदला देगा, दुनिया में भी देगा और आखिरत में भी देगा। मिम्मा का सबू, और ये जो भी इनको मिलेगा ये क्यों मिलेगा? क्योंकि उन्होंने ही कमाया है। ये बड़ी प्यारी बात है ना, और खासतौर पर उन लोगों का रद्द होता है जो जबरिया है। आजकल इस तरह के एतराज करने वाले बहुत सारे लोग होते हैं कि भाई अल्लाह ताला ने तो हमारी किस्मत में जो लिख दिया है जन्नत जहन्नम, तो हमको मिलकर के रहेंगे, हम उसमें कोई कमी जाती नहीं कर सकते। अल्लाह ताला बार बार कुरान में फरमाता है कि जिसको भी जन्नत मिलेगी जहन्नम मिलेगी उसके अपने अमल की नतीजे में मिलेगी। वो ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला ने उसको कोई अमल पर मजबूर किया था और उसको मजबूरन अल्लाह जन्नत में जहन्नम में डाल रहे हैं। मिम्मा कसबू, इन्होंने जो किया था इनके करतूत के नतीजे में इनको जो भी मिलेगा, अगर जन्नत मिलेगी तो इनकी मेहनत का नतीजा होगी, अगर जहन्नम मिलेगी तो जहन्नम भी इनकी मेहनत का नतीजा होगी। इन्होंने खुद उसको कमा, कसबा का मतलब होता है कमाना, उर्दू में भी कस्ब का लफ्ज़ इस्तेमाल कमाने के माने में इस्तेमाल होता है, कमाने के माने में। तो उलाइका लहुम नसीबु मिम्मा कसबू, इनका हिस्से में जो कुछ भी आएगा, चाहे इनके हिस्से में जन्नत आए चाहे इनके हिस्से में जहन्नम आए, ये इनके कस्ब का नतीजा होगी, इनकी कमाई का नतीजा होगी। अगर इन्होंने नेकियां की होंगी तो इनके नसीब में जन्नत आएगी, अगर इन्होंने गुनाह कमाए होंगे तो इनके नसीब में जहन्नम आएगी। यानी अल्लाह ताला बंदे को मजबूर नहीं करता। ये जो शुभा बार बार लोगों को होता है कि अल्लाह ने अगर उसी किस्मत में जन्नत लिख दी है तो मजबूरी में जन्नत का अमल करता है, नहीं, वो अपने इख्तियार से जन्नत का अमल करता है, वो नेकी अपने इख्तियार से करता है। और जिसके लिए किस्मत में जहन्नम लिखी है तो अपने इख्तियार से जहन्नम का अमल कर रहा है, अल्लाह ने उसको मजबूर नहीं किया। हाँ, अल्लाह ताला जानता था कि वो अपने इख्तियार से क्या करने वाला है, तो अल्लाह ताला ने उसको उसकी तकदीर में लिख दिया है। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह रब्बुल आलमीन सरीउल हिसाब। सरीउल हिसाब का दो माना है, एक माना तो ये है कि बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है, क्योंकि कयामत बहुत करीब है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पे फरमाया, जैसे एक जगह फरमाया हुमा युदरी का लाअल्ला सा'अत करीब, आपको क्या पता कि कयामत करीब हो। हाँ, हुमा युदरी का लाअल्ला सा'अत तकून करीबा, और आपको क्या पता कि कयामत बहुत करीब हो। और अल्लाह के नबी ने हदीस में फरमाया अना वस्सा'अतु कहते, कि मैं और कयामत इन दो उंगलियों की तरह हैं, और अल्लाह के नबी की बेसत खुद जो है ना वो एक तरह से काउंटडाउन है कयामत के आगाज का। तो सरीउल हिसाब का एक मतलब बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है जब अल्लाह ताला हिसाब लेगा, एक माना ये है। और दूसरा माना ये कि अल्लाह ताला बहुत तेजी से हिसाब लेगा, यानी एक दिन में अल्लाह ताला सारे इंसानों का हिसाब का निपटारा कर देगा। क्योंकि हम कोई काम करना होता है तो हमारे लिए एक काम दूसरे काम से हमको मशगूल कर देता है, अल्लाह का ऐसा मसला नहीं। हजरत आदम से लेकर के इस दुनिया में पैदा होने वाले आखिरी इंसान तक के हर आदमी का अल्लाह ताला एक दिन जो होगा कयामत का, उस एक दिन में सबका फैसला अल्लाह ताला फरमा देगा, और अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है। वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह बहुत फास्ट हिसाब लेने वाला है, बहुत तेजी, यानी सरीउ में फास्ट के माना है कि अल्लाह ताला बहुत तेजी के साथ सबका हिसाब करेगा। नहीं, आदमी भी सोचता है कि इतने हजार करोड़ों अरबों की तादाद में इंसान होंगे तो उनका हिसाब किताब लेने के लिए कितना वक्त जाएगा। अल्लाह ताला के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं है, अल्लाह बहुत आसानी के साथ हिसाब फरमा देगा। अलबत्ता वो जो है सुरात वो दो तरह की होगी, एक भाई क्योंकि मुहासबा जो है वो दो तरह का होगा, एक मुहासबा ईमान वालों का होगा, तो ईमान वालों का हिसाब किताब तो आसानी से होगा, बहुत आसानी से अल्लाह ताला जो है ना वो उनको निकाल देगा। बल्कि हदीस के अंदर आता है कि वो कोई बहुत मुनाक्षे वाला हिसाब नहीं, वो ईमान वालों का। अल्लाह ने फरमाया मन्नू की शाहबा, जिससे मुनाक्षा किया गया, मुनाक्षा यानी पूछताछ कर ली गई, ये क्यों किया, ये क्यों नहीं किया, ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों नहीं किया, अगर पूछताछ कर ली गई तो आजाब होगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा ने फरमाया अल्लाह के रसूल आप ऐसा करें, जबकि कुरान कहते हैं फसों पर युहासब हिसाब यसीरा, कि अल्लाह ताला अनकरीब उनसे हल्का फुल्का हिसाब लेगा। तो अल्लाह ने फरमाया इन्नमा ज़ालिकल अर्ज़, वो जो होगा हिसाब ईमान वालों का, वो बस उसके अमाल पेश कर दिए जाएंगे और अल्लाह ताला उसको बख्श देगा। जैसे हदीस के अंदर आते हैं कि अल्लाह ताला बंदे को अपने करीब करेगा और उससे कहेगा तुमने फला गुनाह किया था, फला गुनाह किया था, फला गुनाह किया था, बंदे को लगेगा मैं गया, अब मैं हलाक हो गया, अल्लाह ताला मेरी गुनाह याद दिला रहे, पर वो इतराफ़ करेगा हाँ अल्लाह मैंने किया था। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि
فَسَتَرْتُهَا فِي الدُّنْيَا, میں دنیا میں اس پر پردہ ڈال کر کے رکھا اور آج قیامت کے دن میں تم کو بخش رہا ہوں, تمہارے گناہ معاف کر رہا ہوں, تم کو کوئی سزا نہیں دے رہا اور اس کو جنت میں ڈال دے گا. تو جو ایمان والے ہوں گے نا وہ آسانی کے ساتھ چھوٹ جائیں گے, ان سے باریکی سے حساب نہیں ہوگا. اور جو کافر ہوں گے, کافروں کا حساب بہت سخت ہوگا. پہلی بات تو فلاں نقیم لہ یوم القیامت وزنا, قیامت کے دن ان کا کوئی وزن ہی قائم نہیں, کیونکہ ان کے اعمال کو کوئی وزن ہی نہیں ہوگا, تو ان کے لیے کوئی میزان نہیں لگے گا. جو میزان لگے گا ترازو, وہ تو نیک لوگوں کے لیے لگے گا کہ نیکی بھاری ہے کہ گناہ بھاری ہے. اور جو کافر ہوں گے ان کی تو نیکی ہے ہی نہیں, ان کی نیکی کاؤنٹ ہی نہیں ہوئی کیونکہ انہوں نے ایمان کے ساتھ نیکی نہیں کی تھی, ان کے لیے تو کوئی ترازو ہی نہیں لگے گا. تو وہ بس ان کو جمع کیا جائے گا اور مخلوق کے سامنے ان کو رسوا کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہؤلاء الذین کذبوا علی ربہم علی لعنۃ اللہ علی الظالمین, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کو جھٹلایا تھا اور اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو ظالموں پر, ان کو رسوا کیا جائے گا اور ذلیل کر کے ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو واللہ سریع الحساب, اور یہ سارا سب کچھ کب ہوگا؟ ایک دن کے اندر, قیامت ایک دن میں ہو جائے گا. واذکر اللہ فی ایام معدودات, اور اللہ کا ذکر کرو گنے ہوئے دنوں میں. فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ, پھر جو دو دنوں میں چلا جائے اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. ومن تاخر فلا اثم علیہ, اور جو تین دن مکمل کر لے اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہے. لمن اتقى, شر دل کی وہ تقوی والا ہو. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو. واعلموا انکم الیہ تحشرون, اور جان لو کہ تم کو اسی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے. اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے کہ جو گنے ہوئے چند دن ہیں, واذکر اللہ فی ایام معدودات. ایام معدودات سے کیا مراد ہے؟ شیخ ابن عثیمین فرماتے ہیں وہی ایام التشریق, یہ جو گنتی کے چند دن ہیں اس سے مراد تشریق کے دن ہیں, اور وہ تشریق کے دن کتنے ہیں؟ تین دن ہیں, الحادی العشر, گیارہواں, بارہواں اور تیرہ ذی. یہ جو تین ذیلجہ ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایام التشریق. اور ایام التشریق یہاں پر مراد ہے کہ جو ایام التشریق ہے, پچھلی آیتوں میں مزدلفہ تک کا بیان ہوا تھا کہ مشعر حرام کے پاس آ کر کے بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, تو منا میں جو ہے وہ عرفہ پہ جو ہے وہ رات گزارتے ہیں حجاج جو ہیں, اور پھر اس کے بعد مغرب ہوتے ہی مغرب کی اذان سنتے ہی وہاں سے عرفہ سے نکلتے ہیں, اور اس کے بعد نو ذیلجہ اور دس ذیلجہ کے بیچ کی جو رات ہے, یعنی دس ذیلجہ کی جو رات شروع ہو جاتی ہے اس میں وہ مزدلفہ میں پہنچتے ہیں, اور مزدلفہ میں پہنچ کر کے مغرب اور عشاء کی نماز جمع کر کے پڑھی جاتی ہے, پھر وہیں پر آرام کیا جاتا ہے, حاجی وہاں آرام کرتے ہیں, پھر اس کے بعد دس ذیلحجہ کو صبح کے وقت وہ فجر کی نماز بھی مزدلفہ میں پڑھتے ہیں, اور وہاں پھر اللہ تعالیٰ کے لیے کثرت سے ذکر ہوتا ہے, پھر وہاں سے نکل کر کے منا میں آتے ہیں, اور پھر منا میں جو ہے وہ رات گزارتے ہیں, دن گزارتے ہیں, دس ذیلحجہ کا جو قربانی ہے اور جمرات وغیرہ کا جو رمی کرنا ہے وہ سارے کام کرتے ہیں. تو پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ جو گیارہ بارہ, یعنی دو گیارہ ہی ذیلحجہ اور بارہ ذیلحجہ, دو دن اللہ تعالیٰ کا وہاں پہ ٹھہر کر کے ذکر کرو, اور جو دو دن کے بعد چلا جائے اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہے, اور جو تیسرے دن یعنی ایام تشریق کا جو تیسرا دن ہے تیرہ ذیلحجہ, وہاں پر بھی رک کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہے تو اس پہ بھی کوئی حرج نہیں ہے. یعنی دو دن تو کم از کم آپ کو وہاں پر رہنا ہے مینا کے اندر, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے ایام تشریق کے پہلے دو دن, گیارہ ذیلحجہ اور بارہ ذیلحجہ, اور بارہ ذیلحجہ کے بعد آپ چلے جائیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, اور بارہ ذیلحجہ کے بعد تیرہ ذیلحجہ کو بھی آپ رکے رہیں تو بھی فلا اثم علیہ, اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. اللہ نے فرمایا واذکر اللہ فی ایام معدودات, اللہ کا ذکر کرو. اب یہاں پہ بھی اللہ کے ذکر میں وہ سارے افعال شامل ہیں جو آپ ان تین دنوں میں کرتے ہیں, آپ جو ہیں وہ اس میں تکبیر کرتے ہیں, مطلق تکبیر, مطلق مقید تکبیر, اور اس میں آپ قربانی کرتے ہیں, حدی کے جانور قربان کرتے ہیں, کنکری مارتے ہیں جمرات کو, طواف کرتے ہیں, سعی کرتے ہیں, جو بھی نماز بھی پڑھتے ہیں, فرض نمازیں پڑھتے ہیں, نفل نمازیں پڑھتے ہیں, یہ سب کے سب اللہ کے ذکر میں شامل ہیں. تو ایام تشریق کے ان ایام میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, پھر جو دو دن رہے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں, اور جو تین دن رک جائے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں. لمن اتقى, اس شخص کے لیے جو تقوی والا ہے, یعنی اس کے رکنے کا مقصد اللہ کو خوش کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی تقوی کی نیت سے وہ رک رہا ہے. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو. واعلموا انکم الیہ تحشرون, اور جان لو کہ تم کو اسی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے. یعنی یہ ہمیشہ یاد رکھو, اور خاص طور پہ حج کے موقع پہ یہ جو بات کہی گئی نا کہ تم جان لو کہ تمہاری نیکیاں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, اگر تم اللہ کے خوف سے اخلاص سے عمل کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کا تم کو بہترین بدلہ دے گا, اور یہ جان کر کے ہی عبادت کرو کہ ہم کو اللہ کے سامنے حاضر ہو کر کے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. تو جب یہ احساس ہوگا کہ حشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جمع ہونا ہے تو انشاء اللہ تعالیٰ کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی, تمہارے دل میں اخلاص پیدا ہوگا. لیکن اگر تمہارا مقصد یہ ہے کہ تم واپس حج کے لوٹو تو تم کو حاجی کہا جائے, لوگ تمہارے حاجی ہونے کی تعریف کریں, تمہارے نام کے سامنے الحاج لگ جائے,
और तुम लोगों को जो है बयान करते फिरो कि तुमने भी हज किया है, उस पर फख्र करो, मुबाहत करो, तो फिर दुनिया में ये चीज़ें तकवा के खिलाफ हैं, फिर आखिरत में इसका कोई बदला तुमको नहीं मिलने वाला। और ये जो हश्र की बात है कि अल्लाह की तरफ इकट्ठे किए जाओगे, ये इसका जो मंजर है ना वो यानी हज की इबादत में आपको हश्र का मंजर भी एक तरह से दिख जाता है। यानी हश्र में भी तो यही होगा ना, हर तरफ से लोग आए हैं और जो है वो जैसे यहाँ पे एक कपड़े पहने होते हैं और जिस्म आधा खुला हुआ होता है, तो क़यामत में भी ऐसे ही जमा होंगे कि जिस्म खुला हुआ है, सर खुला हुआ है, किसी के सर पे टोपी नहीं होती है ना, तो ऐसे अल्लाह ने फरमाया हुफातन उरातन कि ऐसे आएंगे कि जिस्म पे कपड़े नहीं है, सर जो है वो खुला हुआ है। और ऐसे ही वो एक यानी जो हज का मैदान है वो एक तरह से हश्र के मैदान का एक छोटा सा मंजर होता है। हर हर नस्ल से, हर हर रंग के, हर तरह की जबान बोलने वाले कमज़ोर भी हैं उसमें, ताकतवर भी हैं, गोरे भी हैं, काले भी हैं, अमरीकी भी हैं, चीनी भी हैं, इंडोनेशियन भी हैं, हर तरह के लोग एक जगह जमा हो गए, एक ही तरह के कपड़े में जमा है, किसी के सर पे टोपी नहीं है, जिस्म आधा खुला हुआ है। तो ये गोया की जो है ना वो एक हश्र का मैदान भर पाए। और वो एक जो मंजर है, आपने अगर गए भी नहीं हो तो आपने अगर टीवी पे भी देखा हो, वीडियोज में भी देखा होगा, तो आपको एक महसूस होता है कि जो इंसानों के रेले निकलते हैं वो एक हश्र का मंजर पेश कर रहे होते हैं। क़यामत के दिन भी ऐसे ही होगा ना, अलग नस्ल, अलग अलग जबान, बल्कि अलग अलग जमाने में पैदा होने वाले लोग उठाए जा रहे हैं कब्र से, और सब जो है ना वो एक तरफ ही जा रहे हैं। जैसे हज के मौके पे हम देखते हैं ना कि सारा जो है रेला जो है वो एक ही तरफ निकल रहा है, वो जो है वो अरफात की तरफ निकला, फिर अरफात से सब मुजदलफा की तरफ जा रहे हैं, फिर मुजदलफा से सब मीना की तरफ जा रहे हैं। तो भी ऐसे ही मंजर होगा ना कि लोग अपनी अपनी कब्रों से उठे, जिस्म पर कपड़े नहीं है, सर पर टोपी नहीं है, कोई साफा नहीं है, और चले जा रहे हैं हश्र के मैदान की तरफ, ले जाए जा रहे हैं। उनमें अलग अलग हालात में अलग अलग किस्म के लोग हैं। तो क़यामत का जो मंजर है ना वो हश्र के मंजर का एक पेश खेमा है। वहां पर दिखाया जाता है कि जैसे तुम यहाँ पर इकट्ठा हुए हो अलग अलग जहानों से, अलग अलग मुल्कों से, अलग अलग नस्लों के लोग, ऐसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन में तुमको इकट्ठा करने वाला है। वालमु अन्नकुम इलैही तुशरून, जान लो कि तुम भी उसी की तरफ जमा किए जाने वाले हो। तो यहाँ पे अय्याम तशरीक के बारे में कहा गया कि इसमें अल्लाह ताला का जिक्र करो, और अल्लाह के नबी सब की एक हदीस भी है, अल्लाह ने फरमाया अय्याम तशरीक अय्याम अक्रीन व शुरबीन व जिक्रुल्लाह अज़्ज़ा वजल, कि अय्याम तशरीक जो है वो खाने के, पीने के और अल्लाह अज़्ज़ा वजल का जिक्र करने के दिन है, तो इनमें खास तौर पर अल्लाह ताला का जिक्र करो। अब ये हज के मौके भी बताया कि दो अलग अलग कैरेक्टर के लोग होते हैं। अब यहाँ हज के अलावा भी बताया जा रहा है कि इंसान जो है वो दो तरह के होते हैं। फरमाया अब ये हज का बयान यहाँ पे खत्म हो गया। अब एक उमूमी बात हो रही है कि इंसान जो है, अल्लाह ताला ने बताया कि इंसान असल में, जैसे हज के मौके भी बताया कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, हाजी दो तरह के होते हैं, कुछ सिर्फ दुनिया के तलबगार होते हैं और कुछ होते हैं जिनको दुनिया और आखिरत दोनों के हसनात चाहिए होते हैं। ऐसे बुनियादी तौर पर लोग भी दो कैटेगरी के होते हैं। फरमाया मिन अन्नासी मन युजीबुका क़ौलुहु फिल हयातिद दुनिया, लोगों में से बाज ऐसे हैं जिनकी बातें जो दुनिया की जिंदगी के बारे में होती हैं आपको बहुत अच्छी लगती हैं। वो युशहिदुल्लाह अला मा फी क़ल्बिही, और वो अल्लाह को गवाह बनाता है उस बात पर जो उसके दिल में है। वो हुआ अलद्दुल खिसाम, हालांकि वो झगड़े में बहुत सख्त और झगड़ालू तबीयत का इंसान होता है। अल्लाह ताला ने एक मुनाफिकीन की सिफत बयान की है यहाँ पर। एक मुनाफिक के कैरेक्टर को अल्लाह ताला ने लफ्जों में उसकी तस्वीर बना दी अल्लाह ने कि मुनाफिक का होता कैसा है मुनाफिक। तो पहली सिफत उसकी ये बयान फरमाई मिनन्नासी मय्योजीबु क़ौलुहु, कि लोग ऐसे होते हैं बाज उनकी बात आपको बहुत अच्छी लगती है, बड़ी शानदार बात करते हैं, मुनाफिक चर्ब जबान होता है। मुनाफिक की सबसे पहली अलामत ये होती है ना कि वो जबान का बहुत तेज होता है। अल्लाह ताला ने जो फरमाया ना उनके बारे में कुरान मजीद में एक से ज्यादा मकामात पे फरमाया व इन यकूलू तस्मा लिकौलिही, ये मुनाफिकीन जब बात करते हैं आप इनकी बात सुनिए, ऐसा लगता है बातों से ही मुल्क फतेह कर लेंगे। क्योंकि ये आमतौर पर होता है ऐसा कि जिस आदमी का कैरेक्टर में कमी रहती है ना, तो अपने कैरेक्टर के खला को वो अपनी चर्ब जबानी से पूरा करने की कोशिश करता है। यानी दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं ना, उनके पास अमल के जी दे दीजिए, उनके पास दिखा अमल नहीं होता कुछ भी, उनके पास किरदार नहीं होता, उनके पास शख्सियत नहीं होती, उनके पास कारनामे नहीं होते। तो जो उनके किरदार में एक खला आ जाता है ना, एक किरदार में खालीपन होता है, उसको वो अपनी जबान की तेजी से पुर करते हैं। मुनाफिकीन है, इनके पास क्या है, ये झूठे हैं, इनका कोई किरदार नहीं, इनके पास कोई अमाल नहीं, इनका कोई कारनामा नहीं,
ہر موقع بھی جب دین کو ضرورت پڑی تو انہوں نے پیٹھ دکھائی ہے, انہوں نے غداری کی ہے. تو اب کیونکہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے, کردار میں ان کے کھوکھلا پن ہے, تو اس کردار کے کھوکھلے پن کو یہ جملوں سے, یہ ڈائلاگ سے, یہ الفاظ سے, یہ حسین حسین تعبیرات سے اپنے کردار کے کھوکھلے پن کو پر کر دیں. اس لیے منافق عام طور پہ چرب زبان ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ ایک حدیث کے اندر, کہ مجھے سب سے زیادہ خوف اپنی امت میں ان لوگوں پر ہے, کل منافقین علیم اللسان, مجھے ایسے منافق سے بہت ڈر لگتا ہے جو زبان کا ماہر. اور منافق زبان کا ماہر ہوتا ہے. یہاں پہ بھی اللہ نے فرمایا کہ ان کا قول آپ کو دنیا میں بہت, یعنی دنیا کی باتیں کریں گے بالکل ایسا دم زبردست. اور فرمایا وہ جو دوسری سورہ منافقون میں فرمایا, سورہ منافقون میں فرمایا کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو ان کی بات سنو, وہی یقول تسمع لقولہم, ان کی بات سن. اور اسی طرح سے سورہ احزاب میں فرمایا, ہاں وَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ, اللہ نے ایک منافق کا کیریکٹر بنایا کہ عمل کی معاملہ یہ ہے, ہاں کہ جب خوف آتا ہے, دشمن فوجیں آ گئیں, مدینہ کا محاصرہ کر لیا, مدینہ کو گھیر لیا, اب یہ آ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ اجازت دیجئے, ہمارے گھر محفوظ نہیں, ہم یہاں جنگ نہیں لڑ سکتے. اور یہ تمنا کر رہے ہیں کاش ہم مدینہ میں ہی نہیں ہوتے, کاش ہم مدینہ کے باہر ہوتے, عربیوں کے بیچ بیٹھ کر کے خبریں مدینہ کی سن رہے ہوتے, چلو محمد کو حوالے کر دیتے, کافروں کی اپنی جان بچا لیتے. جب خوف کا مرحلہ تھا, جب ہمت دکھانی تھی, جب بہادری دکھانی تھی, جب استقامت دکھانی چاہیے تھی, تب تو ڈر گئے, تب تو سوچنے لگے کہ کاش ہم مدینہ میں ہی نہیں ہوتے, کاش مسلمانوں کو پناہ ہی نہیں دی ہوتی. اور جب خوف چلا گیا, دشمن کی فوجیں چلی گئیں, سلقوکم بالسنتن حداد, تو ایک دم تیز زبانوں کے ساتھ آپ سے ملیں گے, ایسی بات کریں گے بڑی بڑی, لگے گا کی زبان سے ہی یہ مشرکوں کو تباہ کر دینے والے, ان کی فوجوں کو ہلاک کر دینے والے. تو منافق جو ہے نا, اس کی علامت ہوتی ہے کہ اس کی وہ زبان کا بڑا تیز ہوتا ہے, اور یہ اس کی مجبوری ہوتی ہے کیونکہ اس کے پاس عمل نہیں ہوتا پروف کے لیے نا, اس کے پاس کوئی کارنامہ نہیں ہوتا ہے اپنی اخلاص کو بیان کرنے کے لیے, تو اپنی زبان سے ہی وہ کیا کرتا ہے, اس کو پر کرتا ہے. تو دنیا کے بارے میں جب بات کریں گے, یوجیبو کا قول ہو, آپ کو ان کی بات بہت اچھی, اللہ کے نبی, ایک قول یہ کہ یوجیبو کا سے مراد اللہ کے نبی ہے, اور ایک قول یہ ہے کہ ہر وہ آدمی جو اس کا خطاب ہو رہا ہے, جس سے وہ سب کو کہا جا رہا ہے کہ, اور خاص طور پہ اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے نبی جب آپ سے بات کریں گے, اللہ کے نبی کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو بھی ان کی بات اچھی لگے گی. بات بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا, کیریکٹر آپ نے ایسے دنیا میں دیکھے ہوں گے کہ بہت بڑی کرنے والے, بہت بڑی بڑی بات کرنے والے, ہاں, لیکن کیریکٹر کے کھوکھلے. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا, بہت سارے لوگوں کو, کہ وہ بات کریں گے امت کی, سیاست کی, جہاد کی, مطلب ایسا لگے گا جیسے کتنا بڑے فکر مند ہیں, اور فجر کی نماز نہیں پڑھتے. ان سے کہا جائے گا آؤ دین سیکھو, ان کی طبیعت مائل نہیں ہوگی. ان سے کہا جائے گا آؤ قرآن کی تفسیر میں شامل ہو جاؤ, وہ بیٹھیں گے نہیں. ہاں باتیں کریں گے تو ایسا لگے گا آسمان اور زمین کے قلعہ بھی ملا دیں گے. اور علم کی طرف بلایا جائے, ایمان کی طرف بلایا جائے, نیکی کی طرف بلایا جائے, تو ایسے بھاگیں گے جیسے بتکے ہوئے گدھے بھاگتے ہیں. تو ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو بات تو بہت بڑی بڑی کرتے ہیں, ویشہد اللہ علی ما فی قلبہ, اور ان کے دل میں جو کچھ ہے اس پر اللہ کو گواہ بناتے ہیں. اس کا کیا معنی ہے؟ ایک مطلب تو یہ ہے کہ یہ جو بڑی بڑی بات کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ان کے دلوں میں کیا ہے, یہ دل میں نفاق رکھے ہوئے اور باتیں بڑی بڑی کر رہے ہیں. اور ایک معنی یہ ہے کہ باتوں میں بار بار کہتے ہیں اللہ گواہ ہے, میرے دل میں تمہارے لیے خلوص ہے. منافق ایسا ہی ہوتا ہے نا, قسمیں کھاتے ہیں بار بار, قسمیں کھا کھا کر کے کہتے ہیں اللہ کی قسم میں تو اخلاص کے ساتھ بات کر رہا ہوں, میں تو بہت مخلص ہوں تمہارے لیے, میں تو بہت تمہارا خیر خواہ ہوں, میں تو بہادر ہوں, میں تو ایسا کروں گا, میں تو ویسا کروں گا, اور اس پر قسمیں کھاتے ہیں. یشہد اللہ کا مطلب قسمیں کھانا بار بار. اور یہ منافقین کا طریقہ تھا. اللہ تعالی نے قرآن میں فرمایا, وَإِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُهُ, کہ آ کر کے کہتے ہیں منافقین کہ آپ اللہ کے, قسم آپ اللہ کے رسول ہیں, قسمیں کھا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دلاتے ہیں. یعنی قسم بہت زیادہ کھانے والا بھی کون ہوتا ہے؟ جس کے اپنے کریکٹر پہ یقین نہیں ہوتا نا, جس کے پاس کردار کی مضبوطی نہیں ہوتی ہے, زبان کی مضبوطی نہیں ہوتی, تو وہ کیا کرتا ہے, وہ قسمیں کھا کر کے سامنے والے کو یقین دلاتے ہیں. جو اعلیٰ کریکٹر کا ہوتا ہے, جس نے اپنے کردار سے ثابت کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات پہ اڑے رہنے والا ہے, تو اس کو بہت زیادہ قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی. پر منافق کردار کا ڈھیلا ہے, اس کو پتا ہے کہ میرا کردار ایسا ہے کہ کوئی مجھ پر یقین نہیں کرے گا, تو قسمیں بہت کھاتے ہیں, قسمیں کھا کر کے لوگوں کو یقین دلاتا ہے. تو یشہد اللہ علی ما قلبی ما فی قلبہ, اللہ کو گواہ بناتا ہے کہ میرے دل کے اندر اخلاص ہے, اللہ گواہ ہے, اللہ گواہ ہے کہ میں تمہارے لیے مخلص ہوں. وہ الد الخصام, حالانکہ وہ الد الخصام سخت ترین جھگڑالو ہے. الد کا مطلب ہوتا ہے
لغت میں شدید الخصومہ, وہ ہوا شدید الخصومہ, شدید لڑائی کرنے والا جو حق کو کبھی قبول نہ کرے اور باطل پر ڈٹ جائے, اس کو الگ کہا جاتا ہے. اور خصام کا مطلب بھی یہی کہا گیا ہے کہ دائم الخصومہ, شدید الخصومہ, کی جو مسلسل لڑتا رہتا ہے. یعنی ایسا نہیں کہ ایک آدھ لڑائی کبھی سال میں, دو سال, چار سال میں کسی سے ہو جانا, یہ تو ٹھیک ہے, یہ انسان کے ساتھ ہوتا ہے. بس یہ جو منافق ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں, یہ بس ان کا کام ہی صبح شام بھیڑے ہی رہتے ہیں. یہ آج اس سے لڑ رہے, کل اس سے لڑ رہے, پرسوں اس سے لڑ رہے. تو شدید الخصومہ, شدید لڑائیاں کرنے والے, بات بات پہ لڑائی کرنے والے, بات بات پہ بھڑ جانے والے لوگ ہیں. تو اللہ نے یہ منافق کا ایک کریکٹر بیان فرمایا آیتوں کے اندر, گویا کہ اس کی ایک تصویر اور اس کا ایک کردار رکھ دیا گیا کہ لوگوں میں ایسے بھی ہیں جن کی باتیں تو آپ بڑی بڑی کرتے ہیں اور بات بات پہ قسمیں کھاتے ہیں, اپنے اخلاص پر اللہ کو گواہ بناتے ہیں, حالانکہ مزاج کے اعتبار سے سخت جھگڑالو لوگ ہوتے ہیں. یعنی آپ ایسے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے, زبان سے بڑی بڑی باتیں کرنے والے ہیں پر کردار کے انتہائی گھٹیا اور گرے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا, حضرت عائشہ سے ایک روایت مروی ہے کہ ابغض الرجال الی اللہ الالد الخسی, اللہ تعالیٰ کے نزدیک بدترین لوگوں ہیں جو الالد ہیں, یعنی بہت لڑنے والے. اور ہم یہاں لڑنے سے مراد یہ نہیں ہی کہ جیسے بھائی بعض وہ ہوتے ہیں جو حق کو ثابت کرنے کے لیے لڑتے ہیں, مناظرے کرتے ہیں, ڈیبیٹ کرتے ہیں, یہ وہ لوگ مراد نہیں ہیں. الذی لا یقبل الحق, اور جو حق کو قبول نہیں کرتا اور باطل دعوے کرتا ہے. یہاں پہ شدید الخصومہ سے وہ لوگ مراد ہیں, الگ سے ایسے لوگ مراد ہیں جو باطل پر بھی ہمیشہ اڑے رہتے ہیں اور اپنی انا کے لیے بحث کرتے رہتے ہیں لوگوں سے, اپنے آپ کو جتانے کے لیے کسی بھی مرحلے پہ چلے جاتے ہیں, کسی بھی چیز کا انکار کر دیتے ہیں اور حق کو ثابت ہو جانے کے بعد بھی اس کو قبول نہیں کرتے. اپنی انا, ان کے لیے اپنا ایگو حق قبول کرنے سے زیادہ اہم ہوتا ہے. تو فرمایا ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے برے لوگ ہوتے ہیں, جھگڑالو لوگ. یعنی ایک تو ہوتا ہے جدال بالآسن, اللہ نے فرمایا جادل ہوں بلتی ہی آسن, لوگوں سے آسن طریقے سے جدال کریے. تو حق کو ثابت کرنے کے لیے لوگوں سے لڑنا, ڈیبیٹ کرنا, مناظرے کرنا, یہاں پہ وہ مراد نہیں لوگ, یہاں پہ وہ لوگ مراد ہیں جو برائی کو ثابت کرنے کے لیے, حق کا انکار کرنے کے لیے لڑتے ہیں. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, اور جب یہ لوٹتے ہیں, یعنی آپ کے پاس رہتے ہیں تو بہت میٹھی میٹھی, بہت پیاری پیاری, بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, لیکن جب آپ کی طرف سے پلٹتے ہیں, اپنی دنیا میں جاتے ہیں, اِذَا تَوَلَّى, جب واپس جاتے ہیں, سَعَى فِي الْأَرْضِ, تو زمین میں ایسی دوڑ دھوپ کرتے ہیں, لِيُفْسِدَ فِيهَا, تاکہ فساد مچائیں. یعنی ان کے کریکٹر کا دوسرا پہلو, ایک پہلو وہ ہے جو وہ دکھاتے ہیں اور ایک پہلو وہ ہے جو حقیقت میں ہے. دکھانے کے اعتبار سے تو یہ بہت حسین, بہت خوش نما, بہت خوش مزاج, بہت اچھی باتیں کرنے والے ہیں, بظاہر ان کا یہ ہے. ہاں, اور وہ جب ان کا چہرے سے پردہ اٹھایا جائے تو اندر ان کا کریکٹر کیا ہے, یہ مفسد ہیں, یہ فساد پھیلانے والے ہیں, ان کے مزاج میں شرارت ہے, یہ لوگوں کو لڑاتے ہیں, یہ گیہ لیکل ہر سمن نسل, یہ ہرس یعنی کھیتی کو اور نسل یعنی نسلوں کو برباد کرتے ہیں, جنریشنز کو برباد کرتے ہیں. نسل سے عام طور پر علماء نے جانور مراد لیے کیونکہ یہ حرص کے مقابلے میں آیا ہے. تو یہ ایسے کام کرتے ہیں جس میں فساد پھیلے, زمین و آسمان میں ہلاکت پھیلے, کھیتیاں تباہ ہوں, جانور تباہ ہو جائیں, یعنی یہ گناہ کرتے ہیں. اور گناہ جب بندہ کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے, گناہ کے نتیجے میں عذاب آتا ہے, اور یہ عذاب کھیتوں کو بھی تباہ کرتا ہے, جانوروں کو بھی تباہ کرتا ہے, نسلوں کو بھی برباد کرتا ہے. اللہ نے اس لیے فرمایا کہ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, کہ جو مصیبتیں تم کو لاحق ہوتی ہیں وہ تمہاری اپنی کوششوں کا, تمہاری اپنی کرتوتوں کا نتیجہ ہوتی ہے. ویعفو عن کثیر, اللہ تعالیٰ تو بہت کچھ معاف فرما دیتا ہے. تو منافق کا دو کریکٹر بیان کیا گیا, ایک سکے کا یہ پہلو ہے جو وہ دکھاتے ہیں, یعنی جو ہم کہتے ہیں نا ہاتھی کے دانت, دکھانے کے اور ہوتے ہیں کھانے کے اور ہوتے ہیں. تو جو دکھاتے ہیں اس میں تو بہت پیاری پیاری باتیں کر رہے ہوتے ہیں, پر جب ان کے اس پردے کو اٹھایا جاتا ہے, ان کے اس کیریکٹر کو کھولا جاتا ہے, اندر جب جھانک کے دیکھا جاتا ہے تو یہ بدترین قسم کی خباثت اور فساد مچانے والے لوگ ہوتے ہیں, یہ لوگوں سے نفرت رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, یہ شریر لوگ ہوتے ہیں, یہ اللہ کے بندوں کو پریشان کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. ان کی ساری تگودو, محنت اور کوششوں کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, فساد پھیلانا, برباد کرنا, لوگوں کو برباد کرنا, مال کو برباد کرنا, لوگوں میں لڑائیاں کرانا. واللہ لا یحب الفساد, اور اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ, اور جب اس سے کہا جاتا ہے اللہ سے ڈر, جب نبی اس سے کہتے ہیں, جب مسلمین اس سے کہتے ہیں,
उनके फसाद को देख करके उनसे कहा जाता है अल्लाह से डरो, अल्लाह के डर का तकाजा ही कि फसाद मत फैलाओ। अखज़तहुल इज्जतु बिल इस्म, अल्लाह से डर जब उससे कहा जाता है तो उसकी इज्जत उसे गुनाह में पकड़े रखती है, यानी जो उसका ईगो है, उसकी अना है, वो उसको गुनाह नहीं छोड़ने देती। वो अपनी यानी एक तो गुनाह कर रहा है और गुनाह में मुलव्विस है, फसाद फैला रहा है, और जब उससे कहा जाता है भाई फसाद मत फैलाओ तो उसको बात बुरी लगती है, नसीहत करने वाले बुरे लगते हैं, नसीहत कबूल करने के आड़े आ जाती है उसका इज्जत, उसकी ईगो, उसकी जो अना है वो उसको नसीहत कबूल नहीं करने देती। और वो मतलब एक लोग एक तो तबका ही होता है भाई गुनाह किसी से हो गया लेकिन किसी ने नसीहत की तो ईमान वाला बंदा क्या होता है, आप नसीहत करिए, नसीहत ईमान वालों को फायदा पहुंचाती है। पर जब मुनाफिक जो होता है ना उसको कोई कह दे कि तुम ये गुनाह का काम मत करो तो वो और अड़ जाता है, उसको भारी पड़ता है नसीहत करने वाले। हाँ जब उससे कहा जाता है गुनाह छोड़ दो तो एक तो ये गुनाह नहीं छोड़ता बल्कि गुनाह में तकब्बुर करने लगता है और नेकी की तरफ बुलाने वालों को की तहकीर करता है, उनकी तजलील करता है, उनको बुरा भला कहता है। आप देखेंगे ना कि एक आदमी खुद दाढ़ी नहीं रखता, पर नहीं रखने वालों में भी एक तरह के लोग होते हैं कि नहीं रखते, लेकिन अगर कोई नसीहत करता है तो उनको शर्म आती है, उनकी नफ्स उन पर मलामत करती है। वो कोई नसीहत करता है तो कम अज कम अपने सर झुका लेते हैं शर्मिंदगी से, और वो कहते हैं कि भाई मेरे लिए दुआ करो, अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे। तो ठीक है, एक मरहले में ये बंदा कम से कम उसको उसके गुनाह का एतराफ तो है, उसको एहसास तो है कि मैं गुनाह कर रहा हूँ। लेकिन एक आदमी क्या होता है, उसको दाढ़ी रखने के लिए कहा जाए तो ईगो में आ जाता है, उसको गुरूर हो जाता है और वो कहता है क्या दाढ़ी वाड़ी, क्या सारा दिन दाढ़ी में रखा हुआ है, बहुत दाढ़ी वालों को जानता हूँ कि दाढ़ी वाले क्या करते हैं। हाँ यानी उसके अना ये तस्लीम करने के बजाय कि हाँ मुझसे गलती हुई है और कम से कम अपनी गलती का एतराफ कर लूं, वो दाढ़ी वालों को ही मलामत करने लगता है। वो इसलिए हमारे उर्दू अदब में देखिए ना कि जो वाइदीन हैं, मशायख हैं, उनकी उनका मजाक उड़ाने के लिए कितने अशआर आपको मिलेंगे। हाँ किसी ने कहा कि खैर जन्नत में मैं मिले ना मिले, शेख साहब से जहाँ तो छूटेगी। हाँ यानी आदमी कह रहा है कि खैर दोजख में मैं मिले ना मिले, शेख साहब से जहाँ तो छूटेगी, यानी उसको वाइजीन बुरे लगने लगते हैं कि मैं जहन्नम में जाऊँ, चलो ठीक है जहन्नम में शराब नहीं मिलेगी पर शेख साहब भी तो जहन्नम में नहीं होंगे, इनसे तो जान छूटेगी। हाँ तो यानी जब एक बंदा गुनाह में ऐसा मुलव्विस हो जाता है ना कि उसका दिल सियाह हो जाता है तो उसको नसीहत करने वाले भारी पड़ने लगते हैं। एक लड़की हिजाब नहीं कर रही, उसको कोई समझाता है कि हिजाब करो तो ठीक है, वो शर्मिंदा होती है, वो कोशिश करती है, वो जो है दुआ की दरख्वास्त करती है, तो ये एक मरहला है। ठीक है ये उससे बेहतर है कि बाज लोग तकब्बुर में मुब्तला हो जाते हैं, वो नकाब वालियों की ही बुराइयां करना शुरू कर देते हैं, वो सुनाने नसीहत की तरफ बुलाने वालों में ही ऐब निकालना शुरू कर देते हैं। तो ये मुनाफिक की अलामत बताइए कि जब उससे कहा जाता है तो फसाद फैला रहा है, जब उससे कहा जाता है अल्लाह से डरो, फसाद फैलाने से बाज आ जाओ, तो उसकी ईगो गुनाह छोड़ने में आड़े आ जाती है। वो सोचता है अगर मैंने छोड़ दिया, तस्लीम कर लिया कि मैंने गुनाह किया है तो मेरी ईगो के खिलाफ है, मैंने गलती कर ली, मैंने गुनाह कर लिया, तो वो अपने गुनाह को ही जस्टिफाई करने लगता है। वो गुनाही में अपने जो है ना अपनी गंदगी में ही वो हुस्न तलाश करने लगता है, हुस्न तराशने लगता है कि ये जो गुनाह है इसमें ही हुस्न है, इसमें ही उसका कमाल है, उस गुनाह को अपना कमाल समझने लगता है। फसबहु जहन्नम, अल्लाह ने फरमाया ऐसे आदमी के लिए जहन्नम काफी है, ऐसे आदमी का ठिकाना जहन्नम है, वला बिसल मिहाद, और जहन्नम क्या ही बुरा ठिकाना है। तो ऐसा आदमी जो, क्योंकि क्या होता है ना, जब आदमी प्राइड की गुनाह को अपनी प्राइड बना लेता है, अपना फख्र बना लेता है, अपना ईगो का मसला बना लेता है गुनाह को, फिर उसको तौबा की तौफीक नसीब नहीं होती। जो बंदा गुनाह गुनाह समझ के करना होता है और उसको एतराफ होता है कि मैं गुनाह कर रहा हूँ, उससे ज्यादा उम्मीद होती है कि किसी मरहले में जाकर के वो तौबा कर ले। वही हजरत आदम में और हजरत आदम में और इबलीस में फर्क यही था ना कि हजरत आदम से गुनाह हुआ तो उन्होंने एतराफ कर लिया फौरन, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, उन्होंने एतराफ कर लिया। इबलीस ने क्या किया, एक तो गुनाह किया और जब अल्लाह ताला ने उससे पूछा तो क्या हो गया, वो अड़ गया, उसने उस गुनाह को अपनी ईगो का मसला बना लिया, उसको लगा कि मैं अगर तस्लीम कर लूं तो मैं नीचे गिर जाऊंगा, झुक मैं कैसे झुक सकता हूं, तो वो अपने गुनाह को जस्टिफाई करने लगा। ये इब्लीस ने ये किया ना कि खलक तनी मिन्नार वो खलक तो मिनती, उसको तस्लीम कर लेता कि ठीक है सजदे का इनकार करके मुझसे गलती हुई तो हो सकता है अल्लाह उसको भी माफ फरमा देता जैसे अल्लाह ताला हज़रत आदम को माफ फरमा दिया, पर उसने क्या किया, अपने गुनाह को अपनी ईगो का मसला बना लिया कि मैंने जो किया गलत नहीं किया, मेरा तेरा अल्लाह ताला तेरा हुक्म ही गलत था, मेरा अमल गलत नहीं था,
تو نے غلط حکم دیا تھا, میں خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, اللہ تو نے مجھے مٹی سے بنایا ہے, مجھ کو آگ سے بنایا ہے, اس کو مٹی سے بنایا ہے, آگ مٹی سے افضل ہوتی ہے. عقل لگانے لگا, قیاس کرنے لگا, اپنے گناہ کو جسٹیفائی کرنے لگا. یہ منافق کی علامت ہوتی ہے, ایک تو گناہ کر رہا ہے اور جب اس کو گناہ سے روکا جائے تو اس کی ایگو بیچ میں آ جاتی ہے اور اپنے گناہ کو وہ جسٹیفائی کرنے لگتا ہے. ولبی اصل میں ہاتھ, اور پھر ایسے آدمی کا ٹھکانہ جہنم ہے, یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, ایک کریکٹر منافقین کا ذکر ہوا. تین باتیں بنیادی طور پر ان کے بارے میں کہی گئی, باتیں بہت بڑی بڑی کرتے ہیں, ایسا بات کرتے ہیں کہ نبی تک کو ان کی بات پسند آنے لگتی ہے, لیکن خوب جھگڑالو ہوتے ہیں, بات بات پہ جھگڑا کرنے والے ہوتے ہیں. اور پھر یہ کہ ان کو جب اللہ تعالیٰ کی دین کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ زمین پر جب چلتے ہیں تو فساد پھیلاتے ہیں اور کھیتیوں کو, نسلوں کو تباہ کرتے ہیں, اور جب ان کو اللہ سے ڈرایا جاتا ہے تو بجائے اللہ کے ڈرنے کے اپنے گناہ میں اور شدید ہو جاتے ہیں. اب دوسری طرف اہل ایمان کا کریکٹر بیان ہو رہا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, لوگوں میں سے بعض وہ بھی ہیں جنہوں نے اللہ کی رضامندی کے لیے اپنی نفس کو بیچ دیا ہے, اپنی جان کو بیچ دیا ہے, یعنی انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے. یشری کا مطلب ہوتا ہے بیچنا, ایک اگر یشری کے ساتھ تا لگا دی جائے اشترا, تو اشترا کا مطلب ہوتا ہے خریدنا, مشتری کہتے ہیں خریدنے والے کو, اور تا ہٹا دی جائے تو بیچنے کے معنی میں آتا ہے. قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا شروع بثمن بخسن دراہم معدودہ, حضرت یوسف کے بارے میں فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کو جو کنویں سے نکالا تھا جن لوگوں نے, انہوں نے بہت سستے داموں میں بیچ دیا. تو شرع بمعنی باع, شرع کا مطلب ہوتا ہے بیچنا. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا. بیچنے کا مطلب کیا ہوتا ہے, آپ جب کوئی چیز بیچتے ہیں تو جس نے خریدا ہے اس کے حوالے کر دیتے ہیں نا. موبائل ہے میرا, آپ نے اگر خریدا ہے, میں نے بیچ دیا تو میں آپ کے حوالے کر دیتا ہوں. تو ایمان والا بندہ اپنی جان کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے, وہ یہ تسلیم کرتا ہے میری جان پر اب میرا کوئی حق باقی نہیں رہ گیا, میرا جسم, میری جان, میری آرزوئیں, میری خواہشات, میری تمنائیں سب اللہ کی ہیں, میرا مال اللہ کا, میری اولاد اللہ کی, میری بیوی اللہ کے حوالے کر, مطلب ہر وہ چیز جو میری اپنی ملکیت میں ہے اس پہ میرا اپنا حق نہیں ہے, سب سے پہلا حق اللہ کا ہے. میں اب جب میں نے اللہ کو بیچ دیا ہے تو اس میں تصرف کرنے میں میں آزاد نہیں ہوں, میں پابند ہوں. آنکھ میری ہے, میں دیکھوں گا وہی جس کے اللہ نے اجازت دی, زبان میری ہے, بولوں گا وہی جس کے اللہ اجازت دیتا ہے, ہاتھ میرا ہے, کروں گا وہی کیونکہ میں نے بیچ دیا نا, اب اس میں تصرف. آدمی جب کسی چیز کا مالک ہوتا ہے تو اس کے تصرف میں آزاد ہوتا ہے. جب میں اس کا مالک ہی نہیں رہ گیا, اپنے جسم کا, اپنی زبان کا, اپنی آنکھوں کا, اپنے پیروں کا, اپنی خواہشات کا, تو اب اس کے تصرف میں بھی میں آزاد نہیں ہوں, میں پابند ہوں اللہ کا. جسم میرا ہے, اس کے استعمال کے لیے میں پابند ہوں اللہ کے حدود کا. حالانکہ آپ یہ دیکھیے, یہ بھی تو اللہ کا بڑا احسان ہے نا. اللہ نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اللہ نے خرید لیا ہے ایمان والوں سے ان کی جان اور ان کا مال, اور بدلے میں ان کو جنت دے دی ہے. تو آپ کو جنت چاہیے تو دنیا میں سب کچھ اللہ کے حوالے کرنا پڑے گا, اپنی جان اللہ کے حوالے کرنی پڑے گی, اپنا مال اللہ کے حوالے کرنا پڑے گا, بدلے میں کیا دے گا اللہ تعالیٰ, جنت دے گا. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے جو خریدا ہے وہ ہمارا تھا بھی نہیں, ہم نے اگر اپنی جان اللہ کے حوالے کر دی تو کون سی جان ہم نے کمائی تھی, ہم نے اپنا مال اگر اللہ کے حوالے کر دیا تو یہ کون سا مال میں لے کر کے آئے تھے, تو اللہ کے دینے سے ملا تھا. یعنی اللہ نے اپنی دیوی چیز ہی ہم سے خریدی ہے, ہم نے اپنی کیا چیز بیچی, جو غالب کا شعر ہے, جان دے دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اگر اللہ کے راستے میں جان بھی دے دی تو جان کون سا میں نے خود کمائی تھی, یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہی دی تھی, تو اللہ ہی کی چیز اللہ تعالیٰ ہی کو لوٹا رہے ہیں, اس کے بدلے میں جنت مل رہی ہے. اللہ ہی کی دی ہوئی چیز اللہ کو لوٹا رہے ہیں اور اللہ اس کے بدلے میں ہم کو جنت دے رہا ہے. تو اللہ نے باقاعدہ بے و شرا کی تعبیر استعمال کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بیچ دیتے اپنے آپ کو, بیچ دیا اپنے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا, پھر اس کا کچھ بھی اس کا نہیں رہ جاتا. ایمان والے بندی کا کچھ بھی اپنا نہیں, سب اللہ کا ہے. وہ گویا کہ جیسے اونٹ کی ناک میں نکیل لگی ہوئی ہے, اس نے اللہ کی اطاعت کی نکیل اپنے ناک میں لگا لی ہے. ہاں, تو اس کی نماز, اس کا روزہ, اس کا جینا, اس کا مرنا, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز اللہ کی, میری قربانی اللہ کے لیے, میرا جینا اللہ کے لیے, میرا مرنا اللہ کے لیے, میرا سب کچھ اللہ کے حوالے. ہاں, نماز, روزے, حج, زکات, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی, میرا سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے. تو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے لیے بیچ دیتے ہیں. جب بیچ دیتے ہیں اللہ کے لیے تو پھر ان کا کچھ نہیں رہ جاتا, پھر وہ سوتے ہیں اللہ کی مرضی سے, اٹھتے ہیں اللہ کی مرضی سے, کھاتے ہیں اللہ کی مرضی سے, پیتے ہیں اللہ کی مرضی سے, ان کا اٹھنا, بیٹھنا, سونا, جاگنا,
کھانا پینا سب عبادت بن جاتے ہیں, کیونکہ سب کچھ ابتغاء مرضات اللہ, اللہ کی رضا کے حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے. وہ جو کچھ بھی کر رہے ہوتے ان میں پیش نظر ان کے یہ ہوتا ہے کہ اللہ خوش ہو جائے. وہ شادی کر رہے ہیں اللہ خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں, اولاد پیدا کر رہے ہیں اللہ خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں, اولاد کی تربیت کر رہے ہیں اللہ خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں, سو رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سونے سے خوش ہو جائے, جاگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ جاگنے سے خوش ہو جائے, کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا, ایون بیوی کے ساتھ ہم بستری بھی کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رضا تلاش کر رہے ہیں, وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں بھول رہے. ان کا کچھ بھی اللہ کے ساتھ پرائیویٹ نہیں رہتا, ایمان والے بندے کچھ بھی پرائیویٹ نہیں ہوتا, سب اللہ کا ہے. ہر جگہ اس کو اللہ کو یاد رکھنا ہے, اپنے پرائیویٹ سے پرائیویٹ مومنٹ میں بیت الخلاء میں بھی جا رہے ہیں نا, وہاں پہ بھی اس کو اللہ نہیں بھول رہا, وہاں پہ بھی اس کے لیے کچھ قوانین ہیں, کچھ آداب ہیں, کچھ ضابطے ہیں, وہاں پر بھی ان کو وہ بیت الخلاء میں بھی فالو کر رہے ہیں. اپنی بیوی کے ساتھ بستر پہ بھی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کو نہیں بھول رہا, وہاں پہ بھی قوانین ہیں, حدود ہیں, ان حدود کو فالو کر رہا ہے. تو اس کی پوری زندگی غلاموں والی زندگی ہو جاتی ہے نا, جیسے غلام جو کیا ہوتا ہے اس کے مالک کا کہ حکم کا پابند ہوتا ہے, کیونکہ مالک نے اس کو خریدا ہے تو مالک کے حکم کا وہ پابند ہوتا ہے. ایسے ہی ہم اللہ کے غلام بن جاتے ہیں, ایمان والا بندہ اللہ کا غلام بن جاتا ہے, اس نے اپنی ذات کو اللہ کے حضور میں بیچ دیا ہے تو اس کی پوری زندگی, زندگی کا ایک ایک لمحہ, ایک ایک منٹ اللہ کے حکم کے تابع ہوتا ہے. ابتغاء مرض, ابتغاء کے مطلب ہوتے ہیں تلاش کرنا, شدت سے تلاش کرنا, تو ہر کام میں اللہ کی رضا تلاش کر رہے ہوتے ہیں. ان کی ساری صبح و شام کی فکر مندیاں یہ ہوتی ہے, میں کون سا کام کروں اللہ خوش ہو جائے. نماز پڑھ رہے ہیں اللہ خوش کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں, نیکیاں کر رہے ہیں اللہ خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں, والدین کے ساتھ اس نے سلوک کر رہے ہیں شاید اللہ اس سے خوش ہو جائے, پڑوسیوں کو کچھ کھانا بنا ہے پہنچا رہے ہیں شاید اللہ اس سے خوش ہو جائے, کوئی غریب مل گیا اس کو صدقہ تو خیرات کر رہے ہیں شاید اللہ اس سے خوش ہو جائے. یعنی ایمان والے بندے کی زندگی کا, اس کے صبح و شام کا, اس کے 24 گھنٹے, اس کے 7 دن, اس کے 12 مہینے, صبح و شام اس کی سب سے بڑی فکر مندی ہوتی ہے میں کون سا ایسا عمل کروں کہ میرا رب مجھ سے خوش ہو جائے. بس اللہ کی رضا ہی کی تلاش میں صبح و شام ہو رہے تھے. واللہ رؤوف بالعباد, اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت رحم کرنے والا ہے. رؤوف کا ایک مطلب ہوتا ہے نرمی کرنے والا, خاص طور پہ کوئی آدمی اگر مصیبت میں ہے تو اس پر جو آپ ایک رحم دلی کا آپ کا جذبہ آتا ہے اس کو رافت کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بندوں پر بے حد رحم کرنے والا ہے, بے حد نرمی کرنے والا ہے. تو ایسے بندے جو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے لیے بیچ دیتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ بھی ان کو توڑتا نہیں ہے, ان پر اپنی رحمت کرتا ہے, ان پر اپنا فضل کرتا ہے, دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتا ہے اور آخرت میں تو بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت رکھی ہوئی ہے. تو یہ ایک مضمون جو ہے یہاں پر ختم ہوا, اور ہمارا آج کا درس بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ان نیک بندوں میں سے شامل فرما لے جو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بیچ دیتے ہیں, جو اپنی ذات پر اللہ تعالیٰ کی حکومت قائم کرتے ہیں, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا بندہ سمجھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا مملوک سمجھتے ہیں, اپنے ہر عمل سے پہلے اللہ کی رضا کی تلاش میں رہتے ہیں, اس بات کے لیے فکر مند رہتے ہیں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے, اور اس بات سے ڈرے ہوئے رہتے ہیں کہ ہم سے کوئی ایسا عمل نہ ہو جائے جس سے اللہ ناراض ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اپنے ان بندوں میں شامل فرما لیں, اور ہم کو نفاق سے, اس کی چاہے عقیدے کی شکل ہو یا عمل کی شکل ہو, اللہ تعالیٰ ہم کو محفوظ رکھے, منافقین کے شرور و فتن سے اللہ محفوظ رکھے, اللہ ایمان والی زندگی دے اور ایمان پر موت عطا فرمائے. ہمارے درس کا یہاں پر ہم اختتام کرتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.